हेलो दोस्तों, आप सबका स्वागत है एक नए वीडियो में। और ये जो वीडियो बन रहा है ये हमारा पहला वीडियो है इस चैनल का। आप सबका स्वागत है कीटेक ज्ञान में। और हम यहाँ पे करने वाले हैं कुछ ज्ञान की बातें, ठीक है। जो आज हम एक ऐसी चीज़ अनवील करने वाले हैं, अनवील तो नहीं बोल सकते, अनबॉक्स करने वाले हैं या अनवील करने वाले, कुछ भी कह लो, जो आपके चार्जिंग एक्सपीरियंस को थोड़ा चेंज करने वाली है। तो ज़्यादा देर ना करते हुए चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को। गाइस, ये है वो चीज़, ये एक डेटा केबल जो कि सुपर CRP से आता है। CR331 इसका मॉडल नंबर है। और ये है मैग्नेटिक डेटा केबल। जी हाँ, मैग्नेटिक डेटा केबल। आप इसके सहारे आपका फ़ोन चार्ज कर सकते हो। ज़्यादा कुछ बताऊंगा नहीं, 3-in-1 है, ऑल टाइप के, मतलब देखो माइक्रो USB, टाइप C और लाइटनिंग जो कि यूज़ होता है आईफोन में, वो सब आपको इसमें मिल जाएगा। आप कौन सा भी फ़ोन ये केबल से चार्ज कर सकते हो। बाकी ज़्यादा कुछ नहीं लिखा है। 3.1 एम्पियर है, डेटा केबल लिखा है, लेकिन इससे डेटा ट्रांसफ़र नहीं होता है। ये चीज़ ओनली एंड ओनली चार्जिंग के लिए है, यूज़ होने वाली है। तो चलिए करते इसको अनबॉक्स। फर्स्टली गाइस देखो, इस तरीके से इसका सेटअप है। ये टाइप C है, ये लाइटनिंग पोर्ट है आईफोन वाला, और ये माइक्रो USB जो कि पुराने 2.0 या मतलब जो पुराने फ़ोन आते थे उनमें यूज़ होता था। तो ये केबल सब में यूज़ होने वाली है। ये हमारी केबल, इसकी लेंथ ठीक है यार 1 मीटर के आसपास है। और ये C टाइप पोर्ट है, देखो ये मैग्नेटिक, इसका मैग्नेट भी स्ट्रांग है, इसको कुछ भी चिपका सकते हैं ना। ये मैग्नेट स्ट्रांग है, ठीक है। अभी इसको हम यूज़ करके देखते हैं, ठीक है। गाइस, ये है मेरा फ़ोन और ये है C टाइप का कनेक्टर। इसको हम लगा देते हैं यहाँ पे। यार ये फिट हो गया, अच्छे से फिट हो गया। थोड़ा बाहर निकला हुआ है, देख सकते हो, थोड़ा बाहर निकला हुआ है, लेकिन ठीक है, मैनेजेबल है। और एक मतलब मुझे एक चीज़ अच्छी लगी, ये लगाने के बाद इसमें ना धूल नहीं जाएगी यार। आपका पोर्ट शायद थोड़ा मतलब सेफ रहेगा, धूल नहीं जाएगी। करते इसको कनेक्ट। ओ भाई साहब देखो, ये जो केबल है इसमें लाइट जलती है, ये ब्लू लाइट आपको दिख रही है, इसमें ब्लू लाइट है। इसको हम लगाते हैं चार्जिंग पे। अभी देखो लग गया, लग गया, लग गया, लग गया। फिर से एक बार, once more, once more, once more। 49% चार्जिंग हो रहा है। ये वर्किंग है, देखो अच्छे से वर्क कर रही है। एक डिसेंट सी केबल है दोस्तों, देखो ज़्यादा कुछ ये नहीं है। इसका क्वालिटी अच्छा है, मतलब इसके हिसाब से इसके ऊपर एक ना बाइंडिंग की गई है, जो कि रेशे होते हैं ना उस टाइप की, मतलब कपड़ा टाइप की, थोड़े हार्ड रेशे होते हैं, उसकी कोटिंग की गई है। और ये है स्ट्रॉन्ग केबल है, आप यूज़ कर सकते हो। आपका चार्जिंग एक्सपीरियंस थोड़ा चेंज होने वाला है, लेकिन एज ए डेटा केबल ये आपकी कोई काम की नहीं है। कंट्रोल कंट्रोल उदय, डेटा केबल आप इसको यूज़ नहीं करते, लेकिन हाँ शो ऑफ ज़रूर कर सकते हो। कहीं पे जाते हो, कनेक्ट सिर्फ मैग्नेटिक कनेक्ट कर देना है, आपका मोबाइल आप चार्ज कर सकते हो और शो ऑफ कर सकते हो। देखो इसका मैग्नेट भी स्ट्रांग है, देखते हैं फोन। ओ, इससे तो फोन भी लटक गया, देखो नहीं निकल रहा है, नहीं निकल रहा है। तो ये मैग्नेट भी उसका स्ट्रांग है। इतना बेसिक है लेकिन है गाइस, अच्छी चीज़ है। तो ऐसी अच्छी वीडियोस के लिए आप सब्सक्राइब कर सकते हो कीटेक ज्ञान का, ये हमारा नया चैनल, ये फर्स्ट वीडियो है। होप करता हूँ आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी, इंफॉर्मेटिव लगी होगी। अगर अच्छी लगी है तो यू नो द ड्रिल, लाइक, कमेंट, शेयर
और सब्सक्राइब ज़रूर कर देना। नया चैनल है, फर्स्ट वीडियो है, 2 वीडियो इससे पहले मैं डाल चुका हूँ, लेकिन वो एज अ शॉर्ट है, शॉर्ट वीडियो मैंने डाले हैं, तो वो कोई मायने नहीं रखते ज़्यादा। तो इसका भी एक शॉर्ट वीडियो मैं बना दूंगा, उसके नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक होगा। अगर ये आपको बाय करनी है तो डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा। तो चलिए मिलते हैं ऐसे ही अच्छे वीडियो में। फिलहाल के लिए बाय बाय, सी यू।